हाँ तो वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल ए रेडी टू राइड। तो यहाँ से हम चल रहे हैं धूपगढ़, जो मेरी पचमढ़ी की सबसे फेवरेट जगह है ऑलवेज। और धूपगढ़ का कैसा है ना कि मैं इतने सालों से आ रहा हूँ धूपगढ़, हर साल मैंने बाइक लेके चढ़ा हूँ धूपगढ़ के अंदर, लेकिन पहली बार ऐसा हो रहा है कि मैं जिप्सी के अंदर जा रहा हूँ। मुझे थोड़ा सा पता नहीं अजीब लग रहा है जिप्सी के अंदर। गोप्रो के थ्रू देखोगे सारे मतलब धूपगढ़ के रोड, हमेशा मतलब उसके थ्रू देखते थे। किसके थ्रू? मेरे हेलमेट के थ्रू। अब विदाउट हेलमेट के देखते कैसा लगता है धूपगढ़। अभी कड़ाके की ठंड लग रही, रिटर्न में आते थे जमने वाले हैं भाई, क्योंकि यहाँ है ठंड। क्या है? ठंड। साले रिकॉर्ड हो रहा है ना, मम्मी को भेजू क्या तेरे? अब पीछे पीछे हमारी सारी गाड़ी आने लग गई है और वहाँ टू व्हीलर जाने का इतना गम है ना मुझे, मैं क्या बताऊँ, बहुत ज़्यादा गम है मुझे। मरना तेरे को डर नहीं लगता? टू व्हीलर ना जाने का सर, पीछे से डर गया था मैं। हाँ, टू व्हीलर ना जाने का गम। भाई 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 इतना एडवेंचर नहीं सोचा था भाई। बस 10 रुपए ज्यादा लेना, लैंडिंग करा दे सही साथ घर पे। ओ भाई उधर देख तुषार, वाह, यह है रोलर कोस्टर की राइड। आज पूरी टाइट पकड़ लो और रोलर कोस्टर का फुल मजा ले लो। क्या सीन है, क्या सीन। अबे 11 नहीं 14 लेके आता, रुक, वो भी सेकंड हैंड। हाँ 128 GB कितना रे? 256 GB। सिर्फ बातें कर रहा हूँ, लेने की औकात नहीं। लोग समझ में नहीं आता यहाँ से लोग इस टाइम पे वापस क्यों जाते हैं। सनसेट, धूपगढ़ जा रहे हो सनसेट नहीं दे रहे, क्या मतलब यार उस चीज का? मजा तो उसी का ही है भाई, सनसेट का। लोग यहाँ से वापस जा रहे हैं, बताइए कोई बात हुई है? पीने के बाद वो सर का दोस्त ने अपना हो जाएगा। फिर बोले साला 3 फुट्टे अलग बैठे हैं कर रहे मोहन, और मैं क्या करेंगे बोले। रिटर्न में ना बर्फ की तरह जमने वाले भाई, सही बता रहा हूँ भाई। भाई रोज देख रहे हो जिप्सी कितने सारे लोग आए हैं यहाँ पे। अरे देख रहे हैं जिप्सी में, देख वो आटा वाटा पता नहीं पैकेट लेके भग रहे हो लोग। सीरियसली बहुत। और वैसे आज 31st नाइट है तो आज कुछ ज़्यादा ही होने वाला है यहाँ पे पब्लिक। का कैमरा ले लो। दूंगा ही नहीं। मेरा कैमरा नहीं दूंगा मैं, नहीं दूंगा मैं। यहाँ पे डस्टबिन कहाँ पे? इंजेक्शन लगाने के लिए 350 रुपए निकलेंगे जरा से कौन देगा अरे भाई मैं 350 रुपए नहीं दूंगा। तो पिछले साल की जैसा सेम वही। पहले जहाँ से सनराइज होता पहले फिर वही जाएंगे, अब फिर बाद में वही जाएंगे सनसेट की जगह पे। इतना क्राउड पचमढ़ी के अंदर मैंने अभी तक के नहीं देखा। हर साल आता हूँ उसके बाद भी। हाँ तो पिछले साल की तरह इस साल फिर से मुझे सनराइज यहाँ से देखने को नहीं मिला।
सनसेट कवर करेंगे फिर वहीं जाएंगे। अबे साला क्या गजब दिखता है इसमें। बवाल चीज है सर, बवाल। क्या है? बवाल क्या है? बवाल। कितना स्लो मोशन है भी ये। सब खत्म हो, तो एक दो सब खत्म होने के बाद बोलता है इतना हैवी कैमरा इसको पकड़ के व्लॉग बना दे। व्लॉग खाली होने के बाद भी घर जा रहा हूँ वापस। तो सच बात कैसा है ना कि वाकई में जब तक कि मेरे हाथ में कैमरा नहीं आता ना, जब तक मेरे अंदर फीलिंग नहीं आती कि मैं व्लॉगिंग कर रहा हूँ करके। जैसे अभी कैमरा है ना तो मेरे को ऐसा अंदर से फीलिंग आ गई कि हाँ अब व्लॉगिंग हो रही है करके। अच्छा अच्छा ठीक। बिल्कुल भी चांस नहीं मिल रहा है यहाँ फोटोग्राफी का। इतने हीरो बन के आए हम लोग। मतलब नहीं रहा। बात तो सही है, सही है, सब एकदम टकाटक हो गया है, लेकिन फोटोग्राफी का चांस ही नहीं है। एक तो 31 है और यहाँ पे क्राउड। क्योंकि न्यू ईयर चल रहा है इस रीज़न से शायद वो सारी चीज़ें मिली है, नहीं तो वहाँ पे कुछ भी नहीं मिलता। इतने बार आए कुछ नहीं मिला। तो यहाँ से धूपगढ़ शुरू। यहाँ की जो धूपगढ़ की ऊंचाई है ना वो 4429 फीट। ऐसा मैंने क्या ऐसा वहाँ लिखा हुआ है। यहाँ सबको अफसोस हो रहा है यहाँ बैठ के कहाँ आ गए हम लोग। यार बहुत सही जगह पे आए बट अपने को जगह। तो ये साल का आखिरी दिन और ये आखिरी सूरज डूब रहा है यहाँ से। अन्ना क्या बोलेगा आखिरी सूरज को देख के? कुछ नहीं बोलेंगे, बाय बाय बोले तो। बाय बाय। ये साल का आखिरी सूरज है। मेरे कपड़े गंदे। आई लव यू तो बोलते हैं सूरज को जाते जाते। लव यू टू। तो ये सूरज डूब रहा है और हम लोग ऐसे बैठे हो जैसे यहाँ के गवार इंसान होंगे। मोहन कहाँ गया मोहन? ए मोहन बोल, ये साल का आखिरी सूरज डूब रहा है, क्या बोलेगा इसको? डूबते डूबते क्या बोलेगा? ये साल का आखिरी सूरज है भाई अपना ये। हाँ अपना के सबका है तो यहाँ जितने लोग आए सब सबका। हाँ सबका ही। अबे तो अपन तो 4 आए ना। हाँ बता। कल हमारा नया सवेरा होगा नई उम्मीद के साथ, और क्या पता वो उम्मीद शायद आज रात को ये सूरज डूबते डूबते इस साल ना डूब जाए। इस साल मैं दुआ करूंगा कि इनको कोई मिल जाए, हो जाए और इनका कुछ ना कुछ अच्छा भला। कुछ तो बोल दो यार। होपिंग फॉर द बेस्ट। सुना भी नहीं दिया वो साले माइक में। यहाँ आया हूँ नहीं आया हूँ। आया हूँ। अबे क्या है बे इतने लोग पूरी में डूबते हुए देख लिए। मतलब कहाँ कहाँ नहीं देख लिया मैंने सूरज को डूबते हुए, और ये साल के एंड में भी इसको डूबते हुए देख रहा हूँ। अभी तो याद भी नहीं आ रहा कहाँ कहाँ देख लिया मैंने। लेकिन जो पचमढ़ी का जो सनसेट पॉइंट है ना, इससे खूबसूरत पॉइंट मैंने आज तक के नहीं देखा। सूरज नहीं डूब रहा है, लोगों का करियर डूब रहा है। डूबा हुआ करियर है, डूबा हुआ करियर है यहाँ सब पे। कहाँ सब खुश हुए जा रहे हैं भाई। हाँ तो जी इस सूरज के डूबने के साथ ये साल भी खत्म होता है। तो अब मिलते हैं हम लोग आपको टेंट हाउस के अंदर में, सारा एंजॉयमेंट वहीं करते हैं। 101 वीडियो, जब ये वाला वीडियो अपलोड होगा तब ये 101 वीडियो पूरे कंप्लीट हो गए। यार मैंने कितने सारे वीडियो अपलोड कर दिया। 3 hours later. अरे सर आपका कैमरे के लेंस पिघल जा रहे हैं, इतना ज़्यादा टेम्परेचर है। गर्मी बहुत ज़्यादा है ना। हाँ तो जी यहाँ का बॉन फायर, लेकिन कैसा है ना कि सही तरीके से व्लॉगिंग नहीं होगी क्योंकि यहाँ पे कॉपीराइट लगने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। क्योंकि जैसे ही मैं कुछ बातें बोलना शुरू कर रहा हूँ वो अपने म्यूज़िक शुरू कर दे रहे, और जब व्लॉगिंग शुरू करना है ना तो फिर वो एकदम दिल के जज्बात बाहर आने चाहिए। और गाने बीच बीच में आ जाए तो फिर वो जज्बात बाहर नहीं आते। उसको ये देखो, देखा इसलिए। Five hours later. गुड मॉर्निंग फ्रॉम पचमढ़ी। टाइम हो रहा है 8:31। बड़े खुश हो कि हम लोगों ने लिए थे ये वाला टेंट। कौन सा? लेक साइड टेंट में रहेंगे। और रात में जब सुरसुर हवाएं घुसी है ना तो पूरे ठंडे हो गए भाई। ऐसी कड़ाके की ठंड है कि क्या बताओ। मोहन क्या बोल रहा है भाई?
कुछ नहीं, मजा आ गया यार। अरे रात में सोया कैसे रे तू? पैर छुपाए और सो गए। तुषार मेरी ना रात में हाँ। 5:45 बजे नींद खुल गई ठंडी से। मैं गया बाहर कैंप फायर में बैठा, मस्त फुल सेका, आधे घंटे 45 मिनट में बाहर ही बैठा था। आओ क्या? फिर जब बॉडी गर्म हुई वापस आके घुस गया। फिर वापस आके ठंडा हो गया। और यहाँ पे बहुत ठंड है। अन्ना अन्ना एकदम खर्राटे मार रहा है। अन्ना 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 आई लव यू। हाँ दोस्त यार, तू टूथपेस्ट लाएगा पर यही वाला आया हूँ मैं मोहन। बस दे देना, मैं ब्रश लेके आया हूँ। कल खम्बा लेने गया ना तो मेरे को 2 ग्लासेस देता अच्छे वाले। मैं बोला सर नहीं चाहिए ग्लासेस। तो बोलता है कि फिर क्या? मैं बोला यार और कुछ दो। तो मेरे को उसने सेंसोडाइन टूथपेस्ट दिया भाई। नशे हो गए। मैं बोला भाई ये ठीक है। वो ले लिया मैंने। देखो जीन्स के ऊपर मैंने ये पहना। तूने भी पहना क्या? रात में ठंड इतनी ज्यादा हो रही थी। कंबल कम पड़ गया, पता है क्या? अबे रात में ये देखो मैंने डबल पे, ये भी मेरा घर वाला भी था, वो भी था। ये देखो डबल पहन के सोए थे भाई। बताया नहीं सर ने अपने को। क्या? रामा बोलते रहे सर के कंबल पे। सर ने बताया नहीं कि मैंने कंबल भी लाए हो रात में। सर कंबल तो लाए पर सर की टूटी ली को। अरे यार रात में जब 2 बार उठ के गया हूँ ना मैं, मेरे को इतनी तकलीफ हुई, मैं क्यों उठाया हूँ? इतनी ठंड बाहर। वो चल ठीक है, ठंड में कर लिए वो तो वहां तक के ठीक है। जब वो धोने की बारी है, अरे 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 बाबा पूरा अंदर के रोंगटे खड़े हो गए थे भाई। तुषार नहाएगा, अन्ना नहाएगा। मैं तो बाहर के लेक में नहाने वाला हूँ। भाई ये तो छोड़, वो कल जब अपन आए ना वहाँ लोग नहा रहे थे। कहाँ किसमें इतना कले जाए बे? जब अपन जो टाइम में आया था ना वहाँ लोग नहा रहे थे बाथरूम में। इतना कले जाए इतने ठंड में? चलो बाहर। खराब लग रहा है यार, टाइगर खराब हो गया तो टाइगर। बाहर का मौसम और सुबह सुबह सर्द हवा है। रात में ना यहाँ पे पूरा फॉगी था, पूरा पानी के ऊपर पूरा फॉग था, देखने लायक था। और यहाँ पे भाई कड़ाके की ठंड है भाई, बहुत ही ज्यादा ठंड है। जो हालत रात में जो हालत हुई है तुमको बता नहीं सकता। ठंड थी बहुत, ठंड जम रहे थे भाई हम लोग। अंकुश मजाक नहीं कर। भयंकर लेवल ठंडी थी यहाँ। तो हमारे अंकुश भाई हमें सुबह सुबह मिलने के लिए आ गए यार। मतलब सीरियसली, मतलब दोस्त के ऊपर वाला लेवल वाला काम कर रहा है अंकुश। गलत बोल रहा है क्या भाई लोग? नहीं सीरियसली अंकुश यार, मतलब ऐसा तू ना महसूस नहीं होने दे रहा कि भाई हम लोग इतने दूर से आए। और सुबह सुबह देखो हम लोग तो वेले जैसे उठ के आ गए, भाई ने हमारे लिए सुबह सुबह तोहफा लेके आया है। क्या है? सतपुड़ा टाइगर रिजर्व, पचमढ़ी MP। बहुत खूबसूरत गिफ्ट है। अच्छा मैं ये पूछ रहा था, अगली बार शेर कब दिखा रहा? कब? आप बोल दो, आप आओ कब? मार्च के बाद आओ। मार्च के बाद। एक्चुअली कहते हैं ना भाई शेरों के साथ भी खेलता है। इस बार टाइम बहुत कम था, नहीं तो मैं पक्का खेलता शेरों के साथ। अरे कितने बेल्ट चेंज कराओ तूने शेर के? बता। 2 लोग। 2 शेर की बेल्ट चेंज करा है। पहले यहाँ एक चिंटू नाम का टाइगर था, हाँ उसका चेंज किया। उसके बाद एक और आ गया MJ52 करके। हाँ यार हमको देख रहा है यार ये चेंज करते हुए। हम लोग देख सकते हैं क्या था? कितने लोगों की टीम रहती है जब बेल्ट? 15 लोगों की। 15 लोगों की। आप रात में जब निकलते नॉर्मल पब्लिक अलाउड नहीं रहती। नहीं। अरे तो अपना भाई है ना, तू टेंशन क्यों ले रहा है? अपना भाई है, जैसा भी होगा अपने बता को दे। दिखाएंगा भाई। जाएंगे ना भाई के साथ अपने। हाँ, तो ऐसे दोस्त ना बहुत मुश्किल से मिलते हैं, और जब ऐसे दोस्त मिले ना तो उसको संभाल के रखना बहुत मुश्किल है। पूरे दिल से संभालो, और मिल गए उन्हें तो पूरे दिल से रिश्ता निभाओ। और सीरियसली हम लोग भी ना जब भी फ़ोन पे कोई बात होगी ना तो 1-1 घंटे तक के बात होती है। बिल्कुल। और नहीं होगी तो फिर 1-1, 2-2 महीना बात नहीं होगा। और फिर होगी तो ऐसा दिल खोल के बात करते कि पूछो मत। थोड़ा सा रोना मैं ज़िंदगी का रोता हूँ, थोड़ा सा अंकुश रोता है अपनी ज़िंदगी का रोना। ज्यादा कौन रोता सब? मैं ही रोता हूँ। और मैं उसको रुलाता रहता हूँ बिठा के, भाई हो रही कि नहीं हो रही तेरी भी। यार सभी सिंगल है बेचारे मेरे दोस्त। और हाँ यार किसी को कोई पसंद आ रहा होगा तो देख लो इनमें से। ये देखो इसको, ये भी सिंगल है, ये भी सिंगल है, ये भी सिंगल है। अंकुश मिंगल हो चुका है, उसकी जल्दी हो जाएगी इंशाल्लाह। तो इसका भी मैं सिंगल नहीं बोल सकता। पचमढ़ी की सीरीज़ को यहीं पर ख़त्म करते हैं। और इतनी खूबसूरत सीरीज़ और इतने खूबसूरत दोस्तों के साथ ये सीरीज़ यहीं ख़त्म होती है। तो क्या करने का है? लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट भी करना आजकल भाई के लिए। वो थोड़ा सा चूड़ा हो गया सबका, एनर्जी लो है इनकी। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब गाइस। तो बस लाइक समझ गए। शेयर एंड सब्सक्राइब और कमेंट भी करना। ये थोड़ा अपने सजेशन दो सर को कि क्या पसंद है और क्या नहीं पसंद है, और सर को क्या करना चाहिए, कहाँ राइड मारनी चाहिए। थोड़े अपने आइडियाज़ भी शेयर करो। यस, आप क्या देखना चाहते हो? क्या देखना चाहते हो सर के कंटेंट में?
देख रहे हो उसको? अपने ब्लॉग में तो आवाज नहीं निकलती तेरी, इसके ब्लॉग में इसकी आवाज नहीं निकलती, वहां जाके मैं खड़े होकर सपोर्ट करना पड़ता। तो यहाँ तक की सीरीज अच्छी लगी तो ठीक है, को सपोर्ट करने के लिए पैदा हुआ, खुद का अपना कुछ नहीं। तो मिलेंगे फिर नए रास्तों पर, तो अब बाय बाय। अपनी नहीं है डूबे। भाई कितना बोलता तू। चलो मैं रिटर्न का ब्लॉग नहीं बना रहा।